तो मेरे भाई एक बात मानो या ना मानो, जब तक आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं लगाओगे ना ही तब तक किसी को देखने में मजा आएगा। आप भी वीडियो में नहीं लगेगा। जब आप वीडियो इमेजिंग बनाएंगे ही स्टार्टिंग में ही छोड़कर चला जाएगा। अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना बहुत जरूरी है, लेकिन जब हम साउंड इफेक्ट लगाने जाते हैं तो यार हम वहां पर सही साउंड इफेक्ट सही से लगा नहीं पाते। कहीं कहीं से जाके खोजना पड़ता है और कौन सा साउंड इफेक्ट लगा ये समझ में नहीं आता है। तो मेरे भाई सच्ची बात बताना चाहता हूँ तो मैं साउंड इफेक्ट लगाना से लेकर प्रॉब्लम को सलूशन इस वीडियो को पूरा देखें। साउंड इफेक्ट कहाँ लगाना है, कैसे एक ही जगह सभी साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, कौन सा साउंड इफेक्ट लगाएंगे, सब कुछ मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो मेरे भाई स्टार्टिंग तक देखना है, स्टार्टिंग अंत तक देखना है मेरे भाई। मेरे पर भरोसा करके एक रिक्वेस्ट रहेगा कि भाई आप मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो लाइक करके जाना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक वीडियो बनाने में मेरे भाई बहुत मेहनत लगती है, तो भाई तो वीडियो को ध्यान से देखना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो गाइस, आ जाना है प्ले स्टोर पर। पहले आपको ये चैट जीपीटी डाउनलोड कर लेना है। प्ले स्टोर पर इजीली अवेलेबल है, यहाँ पर सर्च करना है चैट जीपीटी। आराम से चैट जीपीटी आ जाएगा। ये जो नीचे दिख रहा है इसको ओपन कर लेना है, बैक आना है। बैक आने के बाद इसको कैसे यूज करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। जैसे ये मेरा है चैट जीपीटी, ओपन कर लेना है। इसको कुछ परमिशन मांगेगा, लॉगिन कर लेना है। कैसे यूज करना मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहले अपना वीडियो देख लेते हैं क्या कहता है वीडियो में। कैपकट में वीडियो ऐड करेंगे। पहले कैपकट ओपन करके न्यू वीडियोस पर क्लिक करेंगे। अपना वीडियो सेलेक्ट करेंगे, जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया अभी। अब इसको प्ले कर देखेंगे। मक्खा मेरी जान यहाँ पर लगेगा मेरे में, यहाँ पर। तो इसको कैसे यूज करना है, चैट जीपीटी में आएंगे। तो मेरे भाई कैसे यूज करना मैं बताता हूँ। जैसा बोलना हूँ वैसा बोलना है मैं आपको। चैट जीपीटी मेरे वीडियो का पार्ट अंत होता है, इसमें कौन सा साउंड इफेक्ट लगाएं। अभी दे देगा नीचे सारा लिख के आ रहा, समझ गया हूँ। वीडियो का ये उसका आखिरी पार्ट है, तो आपको कौन सा साउंड इफेक्ट लगाएं। ये दिया है, ये दिए है नाम, देख सकते हैं भाई, वाउस बॉम बिंग। तो इसको कैसे यूज करना है, बैक आते हैं, कैपकट में आते हैं। कैपकट में इजली यहाँ पर देख लेना, यहाँ पर लग रहा था। फिर यहाँ साउंड वाले पर क्लिक करेंगे, फिर इफेक्ट पर जाएंगे, पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं कितना सारा यहाँ पर एक साथ में दिख रहा है वीडियो का साउंड इफेक्ट। यहाँ पर सर्च करेंगे बॉम, बॉम सर्च कर लिया। देख सकते हैं कितनी सारी आ गई हैं साउंड इफेक्ट। तो इसमें एक एक में सुन लेता हूँ कौन कैसी है पहले। तो मेरे को ये चौथी वाली सही लग रही है, इसको ऐड करते हैं। देखो यहाँ पर ऐड करेंगे, यहाँ पर देखो आ गई है। इसका वॉल्यूम थोड़ा माइनस कर लेना है, 20 के आसपास रख लेना है। देख सकते हैं, प्ले करके दिखाते हैं। यहीं पर था, इसको थोड़ा क्लिक करेंगे, इस सफेद वाले लेयर के ऑप्शन पर लाएंगे। कितना अच्छा लग रहा है, देख सकते हैं सेलेक्ट हो गया है। देखना, चला के दिखाते हैं अभी। ये देख रहे हैं बॉम वाला है पीछे का, मेरी जान सही लग रहा है ना। पूरी इन्फॉर्मेशन दे दिया मेरे भाई।